बच्चे होते हैं ना छोटे, उनकी आवाज़ ये सुनाएंगे आपको। ये देखें ये आवाज़ इन्होंने आपको डॉगी का जो बच्चा है ना छोटा, उसकी आवाज़ें निकाल कर आपको सुनाई है। अभी दूसरी किसकी सुनाएंगे जी? बकरे की सुना देते बकरे की आवाज़ अभी निकाल कर सुनाएंगे आपको। मोहताज न कर मुझे किसी का ज़माने में, कमी कौन सी है यार अब तेरे ख़जाने में। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल फौजी भाई व्लॉग ऑनलाइन, और मैं हूं आपका दोस्त भाई और सोशल मीडिया का छोटा सा एक वर्कर राना नवीद फौजी। तो दोस्तों आज हम उस भाई के पास मौजूद हैं जो कि आपने देखे होंगे, आजकल हर बच्चा बड़ा छोटे बड़े सभी देख रहे हैं, ये इंडियन कार्टून है मोटू पतलू। तो ये भाई वो हैं जो कि मोटू की आवाज़ निकालते हैं माशाल्लाह, और बिल्कुल सेम वही आवाज़ है। और उसके अलावा ये जानवरों की भी आवाज़ें निकाल लेते हैं, काफ़ी जानवर हैं। उसके साथ साथ इनकी दुकान भी है, मोटरसाइकिल मैकेनिक हैं ये, वो भी बाद में आपको एड्रेस दे देंगे। जायज़ मुनासिब पैसे लेते हैं, ये काम भी करते हैं और बहुत अच्छा काम करते हैं। इनकी दुकान है यहाँ पर, वो आपको मुकम्मल एड्रेस और फ़ोन नंबर इनका बाद में बता देंगे। तो अभी इन भाई से बात करते हैं। आपने जो हमारा ये व्लॉग है आज की वीडियो मुकम्मल देखनी है, माशाल्लाह बहुत ही फ़नी वीडियो होगी, मज़ाहिया। तो आपको देखकर काफ़ी इसमें हंसी खुशी मिलेगी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम। तो भाईजान क्या नाम है आपका? मेरा नाम अली है। अली भाई थोड़ा ऊंची आवाज़ में बात करनी है आपने। तो कौन सी आप आवाज़ें निकाल सकते हैं? मुझे पता चला है कि आप मोटू पतलू की आवाज़ें निकालते हैं, काफ़ी आप भी फेमस हुए हैं इधर टिकटॉक पे भी, आपकी जो वीडियो है ना आजकल वायरल हो रही है। तो वो आपने भी आवाज़ सुनानी है हमारे ऑडियंस को। तो पहले आप किसकी आवाज़ सुनाना चाहेंगे? पहले मोटू पतलू की सुना देते। हाँ जी, ये भाई जी अभी ये आज की वीडियो बच्चों के लिए भी है, बच्चे भी इसमें देखें क्योंकि वो काफ़ी बच्चे हैं जो मोटू पतलू को देखते रहते हैं। उसके साथ साथ ही इनकी आवाज़ बिल्कुल सेम वही है। तो आप ये पकड़ें जी माइक और ख़ुद ही ना कोई 2-4 आवाज़ें को डायलॉग मोटू के सुनाएं हमें, ताकि बच्चे देखकर आज का जो वीडियो वो खुश हो जाए। थोड़ा ऊंची आवाज़ में बात करनी है आपने। अरे यार पतलू पतलू, मेरे खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं बलती। मेरे यार पतलू, मेरे यार समोसों का इंतज़ाम कर, मुझे बहुत भूख लगी है। सिंगम सर आ गए, सर भागो यहाँ से मेरे यार, आज तो बहुत गर्मी थी मेरे यार पतलू। अरे कढ़ाई वाले को देखो ना, समोसों की खुशबू आती है मेरे यार पतलू। हाँ जी, और कोई इनके अलावा भी आवाज़ तो आपकी सेम ही बिल्कुल, मैंने भी सुनी है, वैसी लग रही है। तो और कोई उनके डायलॉग आपको आते होंगे? आप देखते नहीं मेरे ख्याल में खुद उनके, 1-2 दफ़े देखे होंगे। जो बंदा देखता रहता है उनको डायलॉग याद हो जाते हैं। चलें जी, उसके बाद अभी ये काफ़ी जानवरों की आवाज़ें निकाल लेते हैं, डॉगी, कैट और भी काफ़ी जानवरों की जो आवाज़ें निकालते हैं, भेड़ बकरे छतरे सब की, वो भी आपको सुनाएंगे। आप सुने, फिर बाद में हम इनकी दुकान का एड्रेस आपको बताएंगे। पहले ये किसकी आवाज़ है? मैं आपको डॉग की दिखा देता हूँ। हाँ जी, डॉगी के जो बच्चे होते हैं ना छोटे, उनकी आवाज़ ये सुनाएंगे आपको। ये देखें जी, ये आवाज़ इन्होंने आपको डॉगी का जो बच्चा है ना छोटा, उसकी आवाज़ें निकाल कर आपको सुनाई है। अभी दूसरी किसकी सुनाएंगे जी? बकरे की सुना देते। बकरे की आवाज़ अभी निकाल कर सुनाएंगे आपको। ये बच्चे कैमरे के पीछे बैठे हुए हैं काफ़ी, वो भी हंस रहे हैं आवाज़ें सुनकर ना। तो इसके अलावा और नेक्स्ट कौन सी? वो छतरे की जो भेड़ का लेला और उसकी आवाज़ सुनाएंगे जी अभी आप। बा बा बा। चले जी, ये आवाज़ें भी सुनाई इन्होंने आपको, मोटू पतलू की आवाज़ भी सुनाई। तो अभी इनका तारफ़ आपको करवा देते हैं। ये भाई क्या नाम है आपका जी? मेरा नाम अली है। अली भाई हैं, और इनके जो उस्ताद हैं या साथी दोस्त हैं वो एहसान शाह, असलम शाह। इनकी मांगा मंडी में दुकान है, शॉप है ये इसकी, ऑटो स्पेयर पार्ट की और रिपेयरिंग सेंटर। मोटरों का काम यहाँ पर तसल्ली बख्श किया जाता है, मोटरसाइकिलों का। तो शाख का काम भी करते हैं, जायज़ मुनासिब मजदूरी लेते हैं। अगर आपको कभी किसी अपनी बाइक का, ये कौन कौन सी बाइक का आप काम करते हैं जी यहाँ पर? चाइना 70, 125 जो भी आए सभी के करते हैं। अच्छा चलें ठीक हो। शाख के काम भी आप तसल्ली बख्श सुना था कर रहे हैं? हाँ मैम, शाख करते हैं, 6 माह की पिछले शाख की गारंटी होती है, तसल्ली बख्श काम है।
हर 6 महीने बाद चेक करवाएंगे, अगले 6 माह की गारंटी होगी। अगले फ्रंट शाक, पिछले लोडर के कोई भी शाक आए हम काम करते हैं। ये देख लें, इतनी गारंटी कोई भी नहीं देता आपको ना, जो जितने भी दुकानदार हैं, क्योंकि हम भी काम करवाते रहते हैं। ये भाई गारंटी भी देंगे आपको, और काम तसल्ली बख्श जो बंदा करता है वही गारंटी देता है, आपको पता है। तो ये फ़ोन नंबर अपना बताएंगे खुद ही, और एड्रेस भी आपको बता देते हैं। ये मांगा मंडी में बाग वाली मस्जिद के सामने हमारी दुकान है, और हमारा फ़ोन नंबर 03087748 चले ठीक है, ये नंबर आपने दोबारा रिपीट कर दें, नंबर थोड़ा आहिस्ता से। 03087748 चलें ठीक हो गया जी। ये आज के ऑडियंस के लिए हमारा व्लॉग था, वीडियो थी जो भाई ने वाज़ह सुनाई आपको। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारा यूट्यूब चैनल फौजी भाई व्लॉग ऑनलाइन, इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को भी साथ में प्रेस कर दें, ताकि हमारी नेक्स्ट आने वाली वीडियो जो आपको मौसूल हो सके। अल्लाह हाफिज़।